गुड मॉर्निंग गाइज। आज है नेक्स्ट डे। तो अभी हमारे साथ हुई एक दुर्घटना, तो हमें पता नहीं था। मॉर्निंग से हमें कोई बाहर से लॉक करके चला गया है। तो आई एम गेसिंग कि ये जो मिल्क डिलीवरी वाले आते हैं ना, उन्होंने किया ये हरकत। क्योंकि मैंने वॉचमैन अंकल से भी पूछा तो वो वही बोले कि सुबह से तो कोई नहीं आया है और सिर्फ वही आया है ऊपर और कोई नहीं आया था। मतलब और ये हरकत हमारे साथ दूसरी बार हुई है। पहले भी एक बार हमें बाहर से लॉक कर दिया था और उस वजह से मैं उठी तो 7:30 पे हूँ, पर तब से मैं ऐसे परेशान हूँ कैसे करूँ क्या करूँ। और अब मैं क्लास के लिए भी लेट हो चुकी हूँ। देखती हूँ, पता नहीं अलाउ करेंगे नहीं करेंगे, लेट्स सी। तो फिलहाल तो चलते हैं जिम एंड उसके बाद आगे काम बढ़ाते हैं। तो अभी मैं जिम से निकली, मैंने अपने लिए जूस पिया, नितेश के लिए जूस लिया। आई थिंक वो अभी भी सो रहे होंगे। और अब चलते हैं घर। और आज मैंने नितेश के लिए एक बहुत ही स्पेशल चीज़ ली है। उनको मैंगो बहुत पसंद है, तो आज हमारे घर में सीज़न का पहला मैंगो आया है। तो पहले हम भगवान को चढ़ाएंगे और फिर हम खुद को चढ़ाएंगे। तो जब भी कोई ऐसा, मतलब स्पेशली मैंने अपने घर में देखा था, जब भी कोई चीज़ ऐसा फ्रूट, मतलब पहला सीज़न का कोई चीज़ आती थी, तो एक मेरे दादा हमेशा उसको पहले भगवान को चढ़ाते थे, फिर हम लोगों को चढ़ाने के लिए देते थे। तो फ़िलहाल तो चलते हैं घर। तो अभी एक्चुअली जो मैंने सुबह का इंसिडेंट बताया, हमें लॉक कर दिया था बाहर से। वी वर लॉक्ड इनसाइड आवर हाउस। तो मैंने अभी उसके लिए कंप्लेन की है। मेरे यहाँ मिल्क डिलीवरी होती है, वो कंट्री डिलाइट से होती है। और मॉर्निंग में कितेश उठे थे अराउंड 7-7:30, तब से लॉक था डोर। और उसके पहले मैंने वॉचमैन भैया से कंफर्म किया, तो वो कोई और आया ही नहीं था। तो और ये मेरे साथ दूसरी बार हुआ है। क्या होता है ना, जब भी इनकी कुछ कंप्लेन करो, मुझे अच्छा नहीं लगता यार किसी के लिए। जो डिलीवरी बॉयज़ हैं ये मेहनत कर रहे हैं, इनके लिए क्या कंप्लेन करो। बट कई बार हरकत ऐसी होती है कि मुझे कंप्लेन करनी पड़ती है। जैसे क्या होगा, कई बार दूध डिलीवरी नहीं किया है, ठीक है, और बोला कि दूध तो मैं 4 o'clock ही डिलीवर करके गया हूँ। फिर 2 दिन लगातार ऐसा ही हुआ। और जब मैं नीचे वॉचमैन भैया से कंफर्म करती हूँ तो बोलते नहीं 4 o'clock को तो कोई आता ही नहीं है। मतलब आपकी जो मिल्क डिलीवरी है वो तो 6-6:30 की है। वो झूठ बोल रहा है, 4 बजे कोई नहीं आता। और फिर जब कंप्लेन रेस करो तो तुरंत दूध लेके चला आएगा किलो। मैंने डिलीवर किया था बट मैं फिर भी डिलीवर कर रहा हूँ। तो और जब भी ऐसी कुछ कंप्लेन करो तो नेक्स्ट डे ये डोर क्लोज इंसिडेंट हो जाता है। मैंने वही कस्टमर केयर पे कॉल किया था कंट्री डिलाइट के, तभी उनको बोला है कि भाई चेक करो, ये दिस इज़ रियली अनएक्सेप्टेबल। मत हाउ कैन यू डू दिस, हाउ कैन यू लॉक समवन इनसाइड, वो भी उसके खुद के घर में। और सुबह मुझे जिम जाना है, सोनू को ऑफिस जाना है, ही वॉज गेटिंग लेट। गजब है यार, मतलब इतना गुस्सा तो बहुत आ रहा था बट कुछ कर ही नहीं सकते। तो ये रखा हुआ है मेरा मार्शल का स्पीकर। 1 दिन हो गया है और मैंने अभी इसको अनबॉक्स नहीं किया। 1 दिन हो गया इसको आए हुए। मैंने सोचा था आज दिन में करूँगा, लेकिन फिर सोनू ने मुझे ऑफिस से फ़ोन किया कि मामा अनबॉक्स मत करना, मिल के करेंगे। तो रात में अभी ऑफिस से आए हैं तो मैं अनबॉक्स करने का सोच रहा हूँ। और ये लोग ना कोई ध्यान ही नहीं दे रहे। सोनू अपनी दुनिया में मगन है। सोनू अनबॉक्स करना है कब से कह रहा भाई, मेरा लैपटॉप ये मत टच करो। और मामी ये सब हटा रही हो, अनबॉक्स करना है, नहीं तो मैं कर लूँ। मैं सोनू की वजह से किया नहीं। हाँ बताओ ना, ये क्यों हटा रही हो? हैप्पी अब हो गया हैप्पी। नाउ वी आर नॉट हैप्पी एनी मोर। हैप्पी चलो कर देते हैं ना। हाँ मैं हैप्पी ये हमारे घर में उम्र ज़्यादा और दिमाग कम वाला बच्चा है। हाँ वाह, आप कितने अच्छे लग रहे हैं। चलो मैं लेके आता हूँ, अनबॉक्स करते हैं फटाफट। मैंने इस घर से खुशियाँ निकाल दी, देखो ठीक है। निकाल दी मैंने। सोनू हाँ उठाओ, ले चलो ले चलो ले चलो ले चलो। क्या कभी अंबर से बाहुबली हूँ मैं। तुम बाहुबली हो। चलो हाँ। अब मामा घर में गाने एक बार नहीं 1000 बार बजेंगे। नीचे लगे दो। नीचे नहीं, ऊपर ऊपर रख दो ना। मैं तो इसमें से निकाल के ऊपर रख दूंगा ना। ठीक है चलेगा हाँ। बॉक्स ओके। आप ट्राइपॉड पे लगा दो इसको। ट्राइपॉड पे आप रुक नहीं दो। करना चाहते हैं बॉक्स गिफ्ट अपना? नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं है, तुम करो, एक ही बात है, मैं देखता रहूँगा या मैं ही कर लूँगा। चलो हाँ। दिया मुझको, मेरे बिना क्यों खोल दिया? क्या मैंने, तुमने फोन किया था कि मामा दिन में मत करना, मैं आ रहा मेरे हूँ। सामने करना मैं ये। हाँ रुको रुको, ट्राइपॉड में लगाते हैं। आओ ना, खुद निकाल नहीं पा रहे हो क्या? निकाल नीचे से। डब्बा मत फाड़ देना यार, इसका डब्बा इतना सुंदर है कि क्या ही बताऊं। बहुत हैवी है यार। अरे चाकू नहीं खोल पा रहे, दबा के खोलना होता है। नहीं होगा भाई, अभी होना था इसमें। जैसी जिसकी सोच। चाकू
एप्पल यहाँ उसकी ज़रूरत नहीं है, उसको हाथ से भी करोगे तो निकल जाएगा। वो मैट है ना ये डब्बा पूरा एकदम सही, इस मतलब इतना मैट फिनिश है ना, इसमें ऐसे करो हाथ के फिंगरप्रिंट्स बन जा रहे हैं। एक डब्बा खोलने में इतना तुम लोग सोच रहे आप रहने दो यार, आप भी हो। एग्जैक्टली वही तो मैं भी बोल रही थी। नाइस चीज़ तो अंदर से निकलेगी। दो तीन लेयर और निकाल। ओ भाई ये कोई स्किन थोड़ी है जिसके इतने लेयर्स हैं। मतलब मैनुअल और वायर, ये वायर है और वो ही है डिहाइड्रेट। वो डिहाइड्रेट। ठीक है, पाउच है, मतलब ज़्यादा कुछ है ही नहीं। कुछ मेन चीज़ वही है, इसमें कुछ ज़रूरत नहीं है। एक वायर की ज़रूरत होती है और उसकी ज़रूरत होती है, और ये सुंदर सा बॉक्स। अच्छा, वो मुझे लगा यार इसमें वो होता है। एक्चुअली मुझे लगा था यहाँ पे ना इस साइड ये वाला दिखाओ, मतलब इधर पे ना फोन जैसा कुछ नहीं बना हुआ है, तो मुझे लगा शायद रिमोट होता है, लेकिन फोन फ्री मिलता है। फोन का है। मार्शल के साथ एक एप्पल आईफोन 15 एक्चुअली मिलने वाला था। 1 करोड़ रुपए खर्च कर रहा है मामा ने। मुझे समझ नहीं मामा ने खरीद कैसे ली। मामा ने कहाँ खरीदा है? वही तो, मामा ने थोड़ी अपने आप को गिफ्ट दिया है। काश दे देते हैं कभी। चलो मामी के राज में सुन लिया, मामा के राज में तो मिलता है मेरे को। ओह अच्छे से जल्दी दबाओ यार। अब ऐसी मरहबा दुनिया में क्या कल्ट चीज़ है, कल्ट। वी आर कल्ट्स। अरे निकाल ही नहीं पा रहे हैं। तो नहीं पहले निकाल, वो समझ नहीं आ रहा है कि कैसे। कैसे निकालूं? हाँ वही तो करेक्ट। सर, हाँ निकाल, मिल गया मुझे। इसका मत देना। तो मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं टेक्निकल भुर्जी। चलिए शुरू करते हैं। ये प्लास्टिक है यार, पहले तो ये प्लास्टिक नहीं रहता। नहीं होती थी, इसी वजह से अब इसका वेट कम हो गया है। अच्छा। और ये रिसाइकिल प्लास्टिक इन्होंने लगाया। यस, पहले ये प्लास्टिक, ये पीछे मेटल टाइप्स होता था, अब इन्होंने प्लास्टिक लगा दिया। ये इन्होंने वोबन 3 में चेंज किया है, वन ऑफ द चेंज। एक ये नॉब नहीं आई है यहाँ पर, ये नॉब उसमें नहीं थी, 2 में नहीं लगाना थी। पड़ेगा ना। यस, 2 में नॉब नहीं होती थी। चलिए अपने वर्क स्टेशन पे बैठ के सुनते और एक चीज़ और इसमें नई आई है, क्या बोलते हैं, ऐसा मुझे पता नहीं। पॉज। और पहले सिर्फ स्टार्ट एंड स्टॉप था। यस, हाँ, ये अब फॉरवर्ड और फॉरवर्ड का भी ये बटन आ गया है, जो पहले नहीं था। ये बस। 2 नई चीज़ें आई हैं। अरे आया होगा जो आया होगा, बस। बस। बस हाँ, बास है इसमें बहुत ये सारी। कैसे कैसे यहाँ लगाना पड़ेगा, दिखाओ जरा। एक मिनट चेक कर अब लगा सेट का, और ये टेक ऑफ होने वाला ही है। 3, 2, 1। बंद हो गया पहले। पहले से ही ऑन था। पागल। ओ, ये लाइट जली रेड रेड, बहुत ही सही। goof ups करने में एक्सपर्ट। लाइट दिखा दो पहले जल्दी से। लाइट लाइट दिखा दो चाहते हो। ओ भाई अच्छा अच्छा, ये ऐसे होगी जैसे जैसे आप वॉल्यूम बढ़ाओगे। एग्जैक्टली, जहाँ जहाँ करोगे वो उस पे रेड हो जाएगा। ब्लूटूथ आ चुका है, लाइट जला दो। ब्लूटूथ कनेक्ट हो चुका है। ठीक है, अभी के लिए इग्नोर। अब वो अपन जाएंगे। कनेक्ट भी हो गया। हाँ कनेक्ट हो गया। बताओ कौन सा कुछ बजाइए अच्छा sound? आप क्या था? अपने पसंद का कोई गाना, पंजाबी गीत जो आप हमेशा सुनते हैं। वैसे भी 10 सेकेंड ही बचेगा क्योंकि कॉपीराइट आ जाता है। नी मैं डाकू एक नंबर दा हां जेड़ी चीज ते आखे ओ खो लेना नी मैं डाकू एक नंबर दा हां लगदियां तारे चढ़े सराने परे जाती अद्धी फरारी दे लाइटां लगदियां तारे चढ़े सराने परे जाते तोने हाल कल नू फिर देने काल गल्लां विच गल तू गली जान सुनना once again पागल होए जाबो आमी पागल होए जाबो पागल होए जाबो फर्क चाहे मैं ना के चाहे पर पहुंचे है बिन तक कुड़े बॉम्बे दी शोरी हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग, वेलकम टू टुडेज़ व्लॉग। और आज फिर से सैटरडे आ गया है। इतना जल्दी जल्दी वीकेंड आ रहा है कि जिसकी कोई हद नहीं है। टाइम इज़ रनिंग लाइक एनीथिंग। और फ़िलहाल तो मैं जा रही हूँ जिम। घर पे सब कोई सो रहे थे, तो फिर मैं
चुपचाप जिम के लिए निकल आई हूँ। तो पहले करते हैं जिम और फिर देखते हैं आगे का क्या प्लान है। वैसे तो ऐसा कुछ डिसाइडेड नहीं है, बट लेट्स सी। फर्स्ट मैं जिम से फ्री हुई। आज का जो दिन था वो लोअर बॉडी वर्कआउट का था, तो मतलब अब 2-3 दिन तो मेरी वाट लगने वाली है। जिस दिन लोअर बॉडी वर्कआउट होता है ना, उस दिन पहले से ही मेरी मतलब ऐसे दुख होने लगती है। ये मुझे लगता है अरे यार आज तो मतलब अच्छे से वाट लगेगी। लास्ट टाइम जो अभी तक मैंने जब से जिम शुरू किया है 2 बार ही लोअर बॉडी वर्कआउट किया है। तो जब पहले किया था लोअर बॉडी वर्कआउट, तो उसके बाद तो 3 दिन तक मेरी मतलब ऐसे लग रहा था कि मुझे कोई प्लीज़ गोदी में उठा के घुमा लो। और उसके नेक्स्ट डे हम तिरुपति चले गए थे, तो बाप रे बाप। बट वो धीरे धीरे अपने आप ही ठीक हो जाता है। उसके लिए आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं होती है। मतलब जब बॉडी को आदत हो जाएगी तो फिर वो जो सोरनेस है वो नहीं रहेगी, दैट ऑटोमेटिकली विल गो। चलो फिलहाल चलते हैं घर एंड सी व्हाट दीज गाइज आर अप टू। मेरा वैसे कोई प्लान नहीं है, मुझे उन लोगों के प्लान के बारे में नहीं पता है। मेरा क्या प्लान है वो ये कि आज मुझे वीडियो शूट करना है और मुझे 1-2 असाइनमेंट्स हैं वो कंप्लीट करने हैं। तो वो मैं कंप्लीट करूँगी, तो अभी घर जाके ब्रेकफास्ट करूँगी और एक वीडियो की स्क्रिप्ट लिखूँगी और वीडियो शूट करूँगी और थोड़ा सा जो असाइनमेंट्स है वो पूरा करके फ्री होके तभी मैं कुछ प्लानिंग करूँगी। अदरवाइज़ तो मैं कोई प्लान नहीं करने वाली हूँ। मैंने ये मार्शल वाला जो स्पीकर है ना, उसके लिए वो देख रहा था, कवर देख रहा था, डस्ट प्रूफ, मतलब ऐसा डस्ट। सोनू कभी ये देखो, मैं मुझसे आप बात मत करें, मैं आप सबसे बहुत स्ट्रेंथ में आगे निकल चुका हूँ। 2 दिन बॉडी बना दी है। 5 दिन जिम जाके ये हालत सोचे हो। अरे भाई बहुत अच्छी बात है। इतना तो मेरा बिना जिम जाए बना हुआ था। बामी का हाथ आपने देखा नहीं है। पता सोनू का कैसा हो गया, 1 घंटे जिम जाता है और 10 घंटे वर्चुअल जिम में रहता है। वही हाँ। अपनी बॉडी को मैं आदत। और मैं क्या है, जिम से आने के बाद मैं जिम की कोई बात भी नहीं करती हूँ। मतलब मैं वहीं भूल आती हूँ उसको, मैच्योरिटी। तो गाइस मैंने भी जिम ज्वाइन कर लिया। वो बात अलग है कि मैं अभी एक भी दिन जा नहीं पाया हूँ, बट शायद मैं कल से स्टार्ट करूंगा। और बैंगलोर में इतनी गर्मी है इसलिए जमीन पे बैठे हुए हैं। गर्मी बहुत लग गर्मी तो बहुत है। हमें क्या बोला था कि वो डस्ट प्रूफ मिल नहीं रहा है, ईबे पे मिल रहा है, लेकिन वो ईबे पे बुलम मंगाओ और फिर वो शिपिंग चार्ज और ये वो DIY टाइप को नहीं कर सकते। ट्रेलर से बनवा लें कुछ अच्छा सा। ट्रेलर से? टेलर दर्जी नहीं ट्रेलर he means दर्जी टेलर से कुछ बनवा लें या कुछ अपने से DIY टाइप का कुछ, पता नहीं तुम्हारे पहले आप घर से बाहर निकलो तो सामान तो आए। आप कब से कह रहा हूँ मामा चलो जूस। अरे तो मतलब घर में सामान, वो आपका वो वाला चैनल है क्या? खीरा लेके आना है यार, खीरा को सामान बोल रहा है, खीरा ला दो। अरे तो DIY भी करोगे तो कहाँ से सामान लोगे? पर उसका पहले आइडिया तो लगना चाहिए कि क्या करना है। जितना तुम लोग काबिल हो उस हिसाब से तो मैं कहूंगी कि DIY करना रहने ही दो, जाऊंगा मैं, खरीद लो। वो आगे में ना कुछ नहीं ऐसे नहीं है, ऐसे कूदने का। तुम आधा कट रहे हो सोनू, अगर तुम्हें वाकई में ब्लॉग में आना है तो आते रहो। तो वो पता नहीं आ रहे हो। नहीं तो मैं नीचे बैठा हूँ तो कहाँ से आओगे? ये क्या है? बोलिए ना। स्क्वाट्स कर सकते हैं क्या? कर सकते हो अगर करना आता है तो। कुछ आइडिया दो तो। हाँ ब्लैक। अरे कैमरे में मत बताओ, अभी बता दूंगा फिर कोई एंड में देखेगा ना कि हमने बताया कि। तो मुझे तो कवर थोड़ा रहेगा आइडिया ब्लैक कलर का और आगे ट्रांसपेरेंट रहेगा ताकि मार्शल का मस्त एकदम। पुराने जमाने में लोग रेडियो को नहीं कवर करते थे, रेडियो को और टीवी को वैसे। कलर के मोटे वाले चार्ट पेपर से हम उसका ऐसा कवर बनाएंगे, आगे रहेगा हम बना पाएंगे? बहुत आराम से बना मतलब मैं तो नहीं बना पाऊंगा, तो बना आप पाएंगे? हेल्प करोगे तो बन जाएगा। चलो ठीक है, कुछ लेके आते हैं। कटर वटर है ही अपने पास, फेविकॉल एकदम मस्त वाला है ही अपने पास, बस शीट। तो मैंने ना एक्चुअली बहुत पहले एक वायरल कुकुम्बर सैलड रेसिपी देखी थी, जो कि मैंने सोचा कि आज मेरे पास कुकुम्बर भी थे और उसी स्टाइल के कुकुम्बर थे, तो मैंने सोचा कि चलो ट्राई करती हूँ। तो किचन में मैं जा रही हूँ वो सैलड ट्राई करने। तब ये देखो मैंने इसको ये स्टाइल से काटने के ट्राई किया था, लकीली ये कट भी गया है। तो ये ना आपको ऐसे स्पाइरल में कट करना होता है, तो ये मैंने लकीली मुझसे हो गया। मुझे लगा नहीं था कि एक बार में हो जाएगा। तो अब इसकी ड्रेसिंग बनाते हैं। तो यहाँ पर ये मैंने भी अपना कुकुम्बर सैलड बना लिया है और अभी मैंने इसको थोड़ा सा मैरिनेट किया है, तो मैरिनेशन के लिए रखा है ताकि इसमें अच्छे से ना जूसेस आ जाएं, सारे जो भी फ्लेवर्स हैं वो अच्छे से ऐड हो जाएं।
और फिर आई हैव दिस। और जितना सैलड मुझे पसंद है उतना ही कीर्तेश को पसंद है, तो वो आ जाएंगे तो फिर विल एंजॉय टुगेदर। और ऐसा कोरियन क्यूकम्बर सैलड है ये, और ये कोरियंस यूज़ दिस एज अ साइड डिश अलॉन्ग विद देयर मेन मील्स, तो हम भी इसको एज अ साइड डिश कर ले लेंगे। हमारे यहाँ आज कढ़ी चावल बना है, तो हम कढ़ी चावल के साथ इसको एज अ साइड डिश खा लेंगे। तो गाइज़ आज का मेरा ब्लॉग इतना ही था बस। सो डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब टू माई चैनल एंड लाइक दिस वीडियो, शेयर दिस वीडियो। टिल देन टेक केयर एंड बाय बाय।